अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू पाकिज़ा किचन। बैंगन की आपने बहुत सारी रेसिपीज़ यकीनन खाई होंगी, जैसा कि फ्राई बैंगन, मसाले वाले बैंगन, क्रिस्पी बैंगन, बैंगन का भरता, बैंगन का रायता। तो आज हम कुछ डिफरेंट स्टाइल के बैंगन का सालन बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा, तो बहुत ही मुनफरिद और मज़ेदार सी रेसिपी बनने वाली है। बिल्कुल आपने स्किप नहीं करनी। तो चलिए देख लेते हैं रेसिपी को। सबसे पहले तो हमें बैंगन ही दरकार होंगे। तो हाफ़ केजी मैंने बैंगन लिए हैं, गोल वाले ये बैंगन है। इसको मैंने कट कर लिया है। पीसेस का साइज़ आपको दिखा देती हूँ, इस तरह के छोटे पीसेस में कट किया है मैंने। वैसे आप कटिंग अपने हिसाब से जैसे दिल करे कर सकते हैं। इस तरीके से बस छोटे पीस हमने कट कर लिए हैं और इसे पानी में हमने भिगो के पानी में डिप कर दिया है कटिंग के बाद। अब देखें इसमें से पानी का कलर जो है ना, थोड़ी देर बाद इस तरह से थोड़ा सा अलग कलर का हो जाएगा। तो आपने पानी को 3 बार चेंज करना है। अभी मैंने इसमें ही डिप किए हुए हैं, उसके बाद 3 बार मैं चेंज करूँगी। आलू अपने हस्ब ज़रूरत कट करने हैं, उनको पानी में डिप कर दें ताकि काले ना हो। टमाटर 3 अदद हैं, प्याज 1 अदद मीडियम साइज़ की है। यहाँ पर कुछ मसाले हैं जिसमें रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, नमक तीनों हाफ टी स्पून है और हल्दी 1/4 टी स्पून जाएगी। और लहसुन अदरक का पेस्ट भी इसमें हाफ़ टी स्पून इस्तेमाल करेंगे। अब हम यहाँ पे कुकिंग पॉट लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे कुकिंग ऑयल को गर्म होने के लिए रख देंगे। हस्ब ज़रूरत कुकिंग ऑयल जाएगा, मेथी दाना जाएगा इसके अंदर। देखें यहाँ पर आपने 12 से 15 दाने इसमें डालने हैं। कलौंजी बिल्कुल थोड़ी सी जाएगी, यानी 1/4 टी स्पून आप डाल सकते हैं या हाथ की मदद से बस डाल लें इस तरह से। ये भी 1/4 टी स्पून। राई दाना है, ब्लैक वाला है, ये येलो वाला मिल जाए तो वो डाल लें, मर्ज़ी है आपकी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे सौंफ। तो देखें सौंफ जो है वो इसके अंदर बहुत ही अच्छा सा खुशबू और जायका लाएगी। तो ये आधा खाने का चम्मच है। ज़ीरा चौथाई खाने का चम्मच डाल देंगे। और देखें ये सारे जो मसाले हैं ना, इससे जो बैंगन में खुशबू और जायका आएगा वो बहुत ही कमाल का होगा। तो जब तमाम मसाले जो है वो कुक होने लग जाएं, अपना कलर हल्का सा चेंज करें, तो आपने प्याज डाल देनी है। प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है, जब तक हम मसाला थोड़ा सा रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर टमाटर जो कि 3 अदद मैंने कट किए थे, अब इसमें मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ थोड़ा सा। और उसके बाद जो मैंने मसाले ये आपको बताए हैं, 4 चीज़ें हैं। देखें सिंपल से घर में यूज़ होने वाले मसाले हैं सारे, और बहुत ही मज़ेदार से बैंगन इससे बनेंगे। तो ये इसमें डाल देंगे एक साथ, एक ही प्याली में सब चीज़ें जमा करें और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें। तो आधी प्याली पानी शामिल कर दें, क्योंकि हमें इसका भगाड़ लगाना है। तो प्याज पे जब गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए, उसके बाद ये मसाला इसमें डालें और कवर कर दीजिए ढक्कन को। तो बहुत ही अच्छा सा भगाड़ लगेगा। उसके बाद हम इसके ढक्कन को उठाएँगे और इसको मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। और इसको हमने 3 से 4 मिनट तक पकाना है, ताकि टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और मसाले भी अच्छी तरीके से कुक हो जाएँ। तो थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ, जो प्याली में रह गया था मसाला उसमें डाल के मैंने डाल दिया है। और 3 से 4 मिनट कुक करने के बाद देखें हमारा जो मसाला है वो इस तरीके का बन गया है। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, मसाला भुनना शुरू हो गया है। तो बस अब यहाँ पर हल्का सा टमाटर को प्रेस करेंगे तो ये मैश होना शुरू हो जाएंगे। अब इसमें आलू शामिल करेंगे और बैंगन की यहाँ पे डंडी का भी मैंने इस्तेमाल किया है, वो भी इसमें डाल देंगे। पहले ये 2 चीज़ें डालनी है, क्योंकि ये थोड़ी सी हार्ड होती हैं, गलने में थोड़ा सा टाइम लेती हैं। बैंगन बहुत जल्दी गल जाते हैं, उसको हमें 3 से 4 मिनट के बाद इसमें डालना है। अभी आलू और ये डंडियों को डाल के हम इसको भून लेते हैं। कुछ लोग डंडियाँ नहीं खाते तो फेंक देते हैं, तो वो जो लोग नहीं खाते हैं वो मत डालें, जो लोग खाते हैं वो डाल लें। अपनी अपनी चॉइस है हर एक की, और हर एक को जो है अपना अपना जो है तरीका होता है खाने का, पकाने का। तो बस यहाँ पर हमने इसको भून लेना है। भुन गया है 3 से 4 मिनट में। तो अब इसके अंदर हमें बैंगन शामिल करने हैं, जो कि हमने कट करके रखे हैं। बैंगन का पानी ज़रूर चेंज किया करें, क्योंकि कभी कभी बैंगन में थोड़ी सी कड़वाहट होती है। और बैंगन जब भी आप लें तो कच्चे बीज वाले बैंगन का इस्तेमाल करें। पक्के बीज वाले बैंगन जो होते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनते हैं। तो बस यहाँ पर मैंने बैंगन को धो लिया था, तो अब इसमें बैंगन डाल देंगे इस तरीके से। और बैंगनों को पानी में हमें डिप करके रखना है। इससे क्या होगा, बैंगन काले भी नहीं होंगे अगर आपने पहले से कट करके रखे हुए हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इसको गलने के लिए रख सकते हैं, ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। अगर आप पानी नहीं भी डालेंगे तो भी कोई मसला नहीं है, क्योंकि बैंगन अपने ही पानी में कुक हो जाते हैं और ये काफ़ी सारा पानी छोड़ेंगे जब ये पकना शुरू होंगे। अब ये हाई फ्लेम पे आपने पकाना है इसको 1 से 2 मिनट। उसके बाद फ्लेम लो कर दीजिए और इसको लिड लगा के छोड़ दीजिए तकरीबन 10 मिनट के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आफ्टर 10 मिनट्स आप देख सकते हैं यहाँ मैंने पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया था और बैंगनों ने अपना पानी छोड़ा है। और ये देखें बैंगन भी कितने अच्छे से गल चुके हैं। तो अब बस इसकी भुनाई करनी है। फ्लेम को हाई कर दीजिए। टमाटर यहाँ पर हमारे बैंगन भी गल चुके हैं और आलू भी गल चुके हैं। इसे अच्छी तरीके से भून लीजिए, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और बैंगन अगर आप लोग थोड़ा सा खड़ा रहना साबुत खाते हैं तो इसको आप खड़ा रखिए, कम गलाइए।
5 से 6 मिनट गलाएंगे तो बहुत अच्छे से गल जाते हैं। और अगर आप लोग इसको भरता टाइप खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा टाइमिंग दे दीजिए। ऊपर से हरी मिर्च डालेंगे इस पर और लीजिए जी, मज़ेदार से हमारे अचारी बैंगन मसाला रेडी है। बहुत ही लजीज सालन बना है। खाइए इसको पराठों के साथ या फिर खाइए इसको चपाती के साथ, खा के आपको लुफ्त आ जाएगा। तो कैसी लगी आज की रेसिपी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।